ओडिशा रे हमर 12 मासरे 13 पर्व से रज पर्व तो बहुत ही निआरा आउ से पुणी पोड़पिठा मु केते थर ट्राए कर सारा पर एथरक जो पोड़पिठाटा करी बहुत ही सुंदर एकदम बहुत ही टेस्टी होता। तो भाविली आपण मान सहित रेसिपी शेयर करी। तो मु कौन करी प्रथमे चाउल को बतुरे देती से अल्प नड़िया गुजराती देके बाटी देती तापर गरम पानी रे टिके लुण गुड़ पाती नड़िया कौरा नड़िया तेजपत्र गोलमरीच अदा पकई पानीटा भलसे फुटी सारा पर यही भाव जंती देती तापर गुआ घी गोटे केक टिन रे भल से ग्रीस कर देती तापर सबुतक जंतणी को दे देती तापर किछि भाजी देती काजू आलमंड किसमिस आउ पाती नड़िया ताकू ता उपरे दे देती दे सारिकी भल से ताकू तापर आउ टिके गुआ घी लगे देती तापर ताकू ओभन रे 50 मिनिट फर्स्ट बेक कली तथापि हो नाला पुणी आउ अध घंटा बेक कली तो मत टोटाल 1.5 घंटा लगी तापर देखो यहाँ मुझे सकाळे काढ़ुची सकाळे काढ़ला बेलू पूरा ठंडा हो जाता आ परफेक्ट सेट हो जाता टेस्ट तो एकदम बहुत ही टेस्टी थिला। आपण जदि करने चाहूँगी मॉडर्न स्टाइल पोड़ पिठा एमती करके देखो बहुत ही टेस्टी होता नरम भी होता परफेक्ट पोड़ी जाता। आपण आपणकर ओवन टेम्परेचर हिसाब से अधिका बा कम पोड़ी पारे। आशा करछि आपनको रेसिपीटी भल लगी। हैप्पी रज।